عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 21 ہو چکی ہے اور آج جو ہم نے تلاوت کی وہ آیت نمبر 22-23 ہے اور اس کے آگے کی آیات ہیں گزشتہ اتوار بھی 21-22 دونوں کی تلاوت کی تھی لیکن 21 ہی پر ہم نے روک دیا تھا اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 21 میں یہودیوں کے اعمال کا ذکر فرمایا اپنے محبوب کو ایک تسلی دی کہ اے محبوب اگر یہ آپ پر ایمان نہیں لاتے آپ پریشان نہ ہو غمگین نہ ہو اس لیے کہ ان کا کارنامہ تو یہ ہے ان کے حالات تو یہ ہیں کہ انہوں نے اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں یہ انبیاء اکرام کو قتل کر دیتے ہیں یہ علماء کو قتل کرتے ہیں جو انبیاء اکرام کو قتل کرنے سے روکتے ہیں یا واعظ و نصیحت کرتے ہیں ایسے علماء کو یہ قتل کر دیتے ہیں تو یہ ایسی بدترین قوم ہے اے محبوب اگر یہ آپ کی نہیں سنتی آپ کی نہیں مانتی اس میں کوئی یعنی کہ پریشانی کی بات نہیں غمگینی کی بات نہیں ہے آپ پریشان نہ ہو غمگین نہ ہو کہ یہ ایمان نہیں لاتے ان کے حالات ایسے ہیں اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے لیے جو ہے تین ان کے عیب بیان کیے کہ یہ اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے ہیں انبیاء اکرام کو قتل کرتے ہیں اور تیسرا یہ کہ یہ لوگ جو ہیں ہاں علماء کو قتل کرتے ہیں یہ تین عیب بیان کیے اور اس تین ان تین عیوب کے بعد ان کی تین سزائیں بیان فرمائی ایک سزا ہم نے بیان کر دی تھی رب فرماتا ہے فبشرہم بعذاب علیم تو اے محبوب آپ انہیں دردناک عذاب کی بشارت دے دیجئے خوشخبری دے دیجئے اب یہاں سے آیت نمبر 22 میں ان کی اور دو سزاؤں کا ذکر ہو رہا ہے رب فرماتا ہے اولئک الذین حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کے اعمال دنیا آخرت دونوں جہان میں برباد ہو گئے ان کے اعمال برباد پہلا یہ کہ انہیں دردناک عذاب کی خوشخبری دے دو دوسری سزا یہ کہ ان کے اعمال برباد ساری نیکیاں برباد انہوں نے جو بھی نیک اعمال کیے سب برباد اب یہاں پر بہت مختلف قسم کے لوگ ہوتے ہیں مختلف ٹائپ کے لوگ ہیں جو نیکیوں کے کام کرتے ہیں ایک تو وہ ہیں کہ جنہوں نے ایمان کی حالت میں نیکی کے کام کیے مثال کے طور پر فار ایگزامپل ایک مسلمان ہے جو نماز پڑھتا ہے روزے بھی اس نے ماہ رمضان کے رکھے ہوئے ہیں کئی سال روزے رکھے کئی سال زکات ادا کی کئی سال سے نماز پڑھتا رہا حج بھی کیا سارے کام کیے لیکن پھر اس نے اگر کوئی کفر کا کام کر دیا اس کے سارے اعمال برباد ساری نیکیاں برباد ہو جائے گی سب برباد ہو گیا یعنی اب اس کے نام اعمال میں نیکی ایک بھی نہیں بچے گی ہاں گناہ برقرار رہیں گے اعمال برباد ہونے میں نیکیاں برباد گناہ برباد نہیں ہوتے گناہ برقرار رہتے ہیں اب اگر یہ ہو گیا مرتد اور مرتد ہوا اسلام سے نکل گیا مرتد ہو گیا اس کے ساری نیکیاں برباد اب اگر وہ دوبارہ ایمان لے آتا ہے تو جو پہلے کے اعمال کیے تھے ان کی اس کی وہ نیکیاں واپس نہیں آنے والی البتہ عمل دوبارہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے جو اس نے ارتداد سے پہلے جو اعمال کیے تھے انہیں دوبارہ یعنی جتنی نمازیں پڑھی تھیں جتنے روزے رکھے تھے قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے جو کر چکا اس کی قضا کی ضرورت نہیں لیکن اس کا ثواب سب برباد ہو چکا اب وہ نامہ اعمال میں وہ ثواب لوٹ کر نہیں آنا وہ ختم اب جو کچھ نیکیاں کرے گا اسے ثواب ملے گا اور ایک بندہ وہ ہے کہ اچھا یہ کہ درمیان میں یعنی جو ارتداد کیا اسلام سے نکل گیا اور پھر واپس اسلام لایا اس کے درمیان کا جو عرصہ گزرا اس میں جتنی نمازیں فوت ہوئی چھوٹی اور روزے چھوٹے یہ سب کو دوبارہ کرنا پڑے گا دوبارہ مطلب قضا ادا کرنی پڑے گی حالت کفر میں جو نمازیں فوت ہو گئی یعنی ایمان والا تھا تو پہلے تو کرتا تھا لیکن جب کفر کیا تو نمازیں چھوڑ دی روزے چھوڑ دیے تو یہ نماز اور روزے جتنے دن چھوٹے جتنے مہینے سال چھوٹے جتنے دن وہ حالت کفر میں رہا پھر ایمان لے آیا تو یہ چھوٹے ہوئے دنوں کی نمازیں روزہ یہ سب کرنا پڑے گا اگر اس نے پہلے حج کیا تھا تو وہ حج بیکار ہو جائے گا اب دوبارہ اسلام لایا
दोबारा उस पर हज फ़र्ज़ होगा, दोबारा हज करना पड़ेगा। तो ये ऐसे बंदों के लिए जो पहले मुसलमान थे फिर काफिर हुए फिर मुसलमान हो गए, अगर मुसलमान हुआ ही नहीं तो उसकी तो सारी नेकियां बर्बाद हो ही चुकी हैं, सिर्फ और सिर्फ गुनाह बरकरार रह गए। और ये यहूद या कोई कुफार यानी काफिर मुशरिकीन ये नमाज रोज़े तो नहीं अदा करते, लेकिन कुछ नेकियाँ ऐसी हैं कि जो ईमान के बग़ैर भी नेकी है, बग़ैर ईमान के भी नेक काम है। और वो क्या, भाई भूखे को खिलाना, किसी की मदद करना, हेल्प करना, है ना, किसी के लिए यानी कोई काम कर देना, पानी पिलाना, ये सारे यानी कि इस तरह के बहुत से काम हैं कि जो बंदा करे बग़ैर ईमान के करे तब भी वो अच्छा काम, सिले रहमी करना, है ना, पड़ोसियों के साथ अच्छा सलूक करना, ये सारे काम। तो अगर काफिर मुशरिकीन करते हैं, ऐसे बहुत से लोग हैं दान करते हैं, लोगों की हेल्प करते हैं, मदद करते हैं, गरीबों मसाकिन को खिलाते हैं पिलाते हैं और उन्हें यानी गरीब बच्चियों की शादी करवाते हैं वगैरह वगैरह इस तरह के, या नेकी के कामों में मस्जिद की तामीर में हिस्सा लेते हैं। कुछ कुफार मुशरिकीन हैं जिन्हें बड़ा शौक़ होता है, भाई मस्जिद तामीर हो रही है तो भाई मेरी तरफ से भी मस्जिद में रकम या ईंट या कपची या जो कुछ वो देना चाहे वो देते हैं, इसी तरह से मज़ारात पर वो देते हैं। तो ये सारे काम ऐसे हैं कि जो यानी कि बग़ैर ईमान के भी नेकी हैं कि भाई उन्होंने नेकी में हिस्सा लिया, लेकिन ये नेकियाँ कहते हैं ये भी इनके किसी काम नहीं आने वाली, ये जब काफिर मुशरिक है तो किसी काम की नहीं, कोई काम नहीं आएगी। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि इनके सारे आमाल, इनकी दूसरी सज़ा ये कि उलाइकल लदीन हबितत आमालहुम फिद दुनिया वल आखिरह, इनकी ये वो लोग हैं कि जिनके आमाल दुनिया आखिरत में बर्बाद हो गए, बेकार हो गए, हबितत बेकार हो गए, बर्बाद हो गए। अब दुनिया में बेकार होना, दुनिया में बेकार आमाल का बर्बाद होना, नेकियों का बर्बाद होना ये है कि बंदा नेक काम करता है, नमाज़ें पढ़ता है तो लोग तारीफ़ करते हैं, नहीं बंदा ठीक ठाक है, नमाज पढ़ता है, पांच वक्त का नमाजी है, हाँ बंदा रोज़े भी रखता है, बंदा ठीक ठाक है, यानी लोग तारीफ़ करते हैं, ये है यानी कि दुनिया में नेक नामी होना, अच्छा नाम होना, लोगों का उसको अच्छे से याद करना ये उसके आमाल का बदला है दुनिया में। और जब मर जाता है तब भी लोग अच्छे नाम से याद करते हैं कि नहीं बड़ा अच्छा आदमी था, बड़ा अच्छा आदमी था। तो ये नेक नामी जो है ना वो मोमिनीन जितने भी हैं उनके नेक आमाल पर उन्हें दुनिया में भी मिलती है, आखिरत में तो खैर उन्हें सवाब भी मिलेगा, नेक नामी भी मिलेगी। लेकिन वो लोग जो यानी कि कुफार मुशरिकीन हैं या मुर्तद हैं तो दुनिया में उनका नाम हो सकता है, बज़ाहिर नाम हो सकता है दुनिया में कि उन्होंने ये अच्छा काम किया, तो दुनिया में तो उनके लिए हो सकता है लेकिन आखिरत में उनके लिए कुछ भी हिस्सा नहीं है। तो एक नेक नामी उनके लिए हो सकती है, लेकिन ये यहूद ऐसे हैं, अल्लाह ताला कुरान में इनकी दूसरी सज़ाए बयान फरमाता है कि यहूद ऐसे हैं कि दुनिया में भी इनके आमाल बर्बाद। कुफर मुशरिकीन का तो नेक नाम हो भी सकता है लेकिन यहूदियों का तो नेक नाम भी नहीं होना, इनका तो नेक नाम भी नहीं, ये तो ऐसे हैं कि दुनिया में भी बदनाम और आखिरत में तो बदनाम है ही, आखिरत में तो इन्हें अज़ाब होगा ही लेकिन दुनिया में भी। आज देखें ना इसराइल को और इसराइल के कामों पर कोई भी जो है ना उसे अच्छा नहीं समझता, हर कोई बुराई कहता है, ये और बात है कि उसके साथ दोस्ती रखते हैं, उसके साथ बहुत से यानी कि अच्छे मामलात करते हैं, लेकिन आप यानी कि अगर अंदर जाकर देखें तो पता चलेगा कि हर कोई उन्हें बुरा भला कहता नज़र आ गया। हिटलर ने बड़ी प्यारी बात कही थी हिटलर ने काम जो है बड़ा भारी किया है ना, लोग उसे हिटलर इसलिए जालिम, बड़ा जालिम आदमी था हिटलर, और उसने जालिम क्या, लोग दुनिया उसे जालिम कहती है, क्यों जालिम कहती है इसलिए कि उसने 6 लाख यहूदियों को कत्ल कर दिया, दुनिया उसे जालिम कहती है इसलिए कि उसने 6 लाख यहूदियों को कत्ल किया, लेकिन ये कि उसने कुछ यहूदियों को छोड़ दिया और छोड़ते हुए कहा था कि मैं इन्हें इसलिए छोड़ रहा हूँ, ये बचकर निकल गए और मैंने छोड़ दिया, पकड़ पकड़ कर पीछा करके उन्हें कत्ल नहीं किया ताकि दुनिया देखे कि जो मैंने किया था वो बुरा नहीं था, अच्छा काम था, जो मैंने किया था वो बुरा नहीं था। अब ये देखें इनकी हिस्ट्री अगर आप उठाकर देखें ना तो आपको पता चलेगा कि यहूदी जब यानी कि इनका कत्ल आम किया गया, हिटलर ने इनका कत्ल आम किया तो ये कुछ बचकर भागे समंदर के रास्ते, जहाज़ में सवार हुए और भागे। अब ये समंदर के रास्ते जा रहे हैं और जिस भी कंट्री में जाकर किनारे लगते और इजाज़त चाहते, वीज़ा चाहते, यानी कि हमको तुम शरण दे दो, रहने की जगह दे दो, हमें थोड़ा यानी कि पनाह दे दो, रख लो, हर मुल्क ने इनकार कर दिया, हर एक ने कहा नहीं नहीं इधर नहीं, कहीं और जाओ, हर कोई जानता था बड़े कमीने, हर एक ने इनकार कर दिया नहीं हम नहीं रखेंगे, कहीं और जाओ, किसी और से, हमारे यहाँ जगह नहीं। ये घूमते घूमते दरियाओं में घूमते घूमते ये पहुँचे हैं फिलिस्तीन,
अब ये पूरा फिलिस्तीन मुल्क था, पूरा मुल्क था फिलिस्तीन। ये जब फिलिस्तीन पहुँचे वहाँ के बादशाह से इजाज़त चाहिए कि हमको रखने, अब वो मुसलमान था ना, रहम दिल था, उसे रहम आ गया तो उसने जो ना रख लिया, ठीक है कोई बात नहीं, बॉर्डर पर उन्हें जगह दे दी कि भाई ये इलाका तुम्हारा, यहाँ खाली मैदान पड़े हुए पूरा, यानी कि खाली मैदान ही मैदान थे, बस्तियाँ कम थी, तो दे दिया कि ठीक है आप अपने कैंप लगाओ और रहो, कोई मसला नहीं, हम आपको पनाह देते हैं। उन्होंने फिलिस्तीन के बादशाह ने रख लिया, और जब रख लिया उन्होंने कैंप लगाए, खैमे लगाए, कपड़ों के खैमे थे और उसी में ये फटे पुराने हाल में रहते थे, इनके हालात बड़े ख़राब थे। इस हाल में उन्होंने वहाँ रहना शुरू किया, फिर जिस जिसको पता चलता कि वहाँ यानी कि पनाह मिल गई है तो वो जमा होते गए, फिर एक अच्छी खासी इनकी बस्ती हुई। जब बस्ती हुई फिर उन्होंने अपने आप को मजबूत करना शुरू किया, हथियारों की यानी कि सप्लाई शुरू हुई, हथियार ख़रीदना शुरू हुआ, ट्रेनिंग शुरू हुई, और धीरे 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 ये आगे बढ़ते गए, फिलिस्तीन में आगे बढ़ते गए। और फिर इन्होंने अंदर खाने यानी कि अंदर ही अंदर से फिलिस्तीन को खोखला करना शुरू कर दिया, यहाँ तक कि आज जितना पूरा फिलिस्तीन था वो सब का सब इज़राइल हो गया, और जितनी जगह इनको कैंप के लिए दी गई थी इतना आज फिलिस्तीन रह गया, इतना आज फिलिस्तीन रह गया, जितनी रहने की जगह उन्हें फिलिस्तीन वालों ने दी थी उतना अब फिलिस्तीन रह गया, और बाकी सबको इन्होंने कब्ज़ा करके बना दिया है इज़राइल। और आज वो जुल्म कर रहे हैं मुसलमानों पर, जुल्म अजीम है ना, बहुत यानी कि जुल्म करते हैं, आपने देखा होगा। तो ये यहूदियों हालांकि ये सारे काम कर, लेकिन फिर भी आज भी अगरचे बज़ाहिर लोग इनसे हाथ मिलाते हों, दोस्ती करते हों, लेकिन जब कभी इनके साथ खड़े रहने की बात आती है तो हर कोई पीछे कदम हटाता है, नहीं नहीं इनके साथ खड़े रहने में मज़ा नहीं है। तो बहरहाल कहने की बात यह है कि यहूदियों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िल्लत व रुसवाई मुसल्लत फरमा दिए, ये दुनिया में हमेशा जलील होते रहेंगे, हमेशा जलील होते रहेंगे। तो इनके सारे आमाल दुनिया में भी बर्बाद, आखिरत में भी बर्बाद। वमा रहुम मिन नासिरीन, इनकी तीसरी सज़ा, इनका कोई मददगार नहीं होगा आखिरत में। ये जब वहाँ पहुँचेंगे तो वहाँ चलकर पता चलेगा, अरे क्या हो गया यार, किसी की सिफारिश लें, किसी कोई सिफारिश कर दे, कोई बचा ले, कहते इनका कोई मददगार नहीं होगा, किसी हाल में इनका कोई मददगार नहीं होगा। अच्छा दूसरा ये कि अभी तो बज़ाहिर अभी ये ज़माना ऐसा है कि जहाँ हम ये देख रहे हैं कि सारी सुपर पावर्स भी जो है ना वो इसके यहूदियों के मातहत है और इनके हाथ नीचे, इनके कंट्रोल में, इनके पावर में है, ये जो करना चाहते कर सकते हैं। सारी न्यूज़ एजेंसीज जो है ना वो इनके पावर के पावर में है, इनके हाथ नीचे, अमेरिका तक इनसे दबता है, इंग्लैंड, ब्रिटिश जो वो इनसे दबते हैं, हर कोई इनसे दब रहा है, मुट्ठी भर थोड़े से हैं लेकिन हर एक को दबा कर रखा हुआ। तो बज़ाहिर लगता है कि आज तो ये पावर में है, लेकिन ऐसी बात नहीं, ये पावर हमेशा रहने वाला नहीं, अल्लाह ने ढील दी हुई है। हदीस रसूल अल्लाह के रसूल इरशाद फरमाते हैं क़ुर्ब क़यामत इनका हाल ऐसा होने वाला, ये दज्जाल का साथ देने वाले, ये दज्जाल का इंतज़ार कर रहे हैं। अस्फहान के यहूदी, अस्फहान एक जगह है ईरान में, वहाँ के यहूदी हैं कि जो दज्जाल के साथ होंगे, दज्जाल का लश्कर बनेंगे, जहाँ जहाँ दज्जाल जाएगा वो इसके सिपाही बनकर उसके साथ रहेंगे। और वो आज भी इन्हें जो है इल्यूमिनाती कहते हैं, इल्यूमिनाती, ये आज भी दज्जाल का इंतज़ार करते हैं, वो कहते हैं हमारा मसीह जो है वो आएगा, ये दज्जाल को मसीह कहते हैं कि वो हमारा मसीहा है, वो आएगा। तो ये जो है दज्जाल का साथ देंगे, उसी के यानी इंतज़ार में ये लोग हैं। बहरहाल तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़ुर्ब क़यामत वो ज़माना आएगा कि मुसलमान इन्हें पकड़ पकड़ कर कत्ल करेंगे, पकड़ पकड़ कर कत्ल करेंगे। आज ये जितना जुल्म करते हैं कर लें, मुसलमान इन्हें पकड़ पकड़ कर कत्ल करेंगे। हाल ये होगा कि ये अपनी जान बचाने के लिए दरख्तों के पीछे छुप जाएंगे तो दरख्त मुसलमानों से कहेंगे, ए मुसलमान ये मेरे पीछे छुपा है, ये मेरे पीछे छुपा है, करो इसको कत्ल करो। दरख्त बोलेंगे, अल्लाह दरख्तों को ज़बान अता फरमाएगा। तो वो यानी कि इनको बड़ी ज़िल्लत और रुसवाई दुनिया में हासिल होने वाली है। बहरहाल अल्लाह ताला यहाँ तक इनकी तीन सज़ाओं को अल्लाह तबारक व तआला ने बयान फरमाया, वो हमारे हम नासरीन इनका कोई मददगार नहीं होगा। आगे रब इरशाद फरमाता है, आयत नंबर 23 और 24 है और फिर 25 भी है, 23, 24, 25। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अलम तरा इलल लदीना उतू नसीबा मिनल किताब युदअऊना इला किताबिल्लाह लियहकुम बैनहुम थुम्मा यतवल्ला फरीक मिनहुम वहुम मुरिदून। ए महबूब क्या आपने नहीं देखा, अलम तरा, ए महबूब क्या आपने नहीं देखा। अब ये तरा, ये रआ से बना है और इसका माना आँखों से देखना भी होता है और दिल से देखना भी होता है।
गौर व फिक्र करना भी होता है। तो यहाँ हर एक माना बन सकता है। ए महबूब, क्या आपने अपने दिल की आंखों से नहीं देखा? आप तो सब जानते ना पहले की बातें, आप सब पहले की बातें जानते ना, तो आपको तो पता है। ये एक माना हो सकता है। एक माना ये, ए महबूब क्या आपने इन्हें नहीं देखा, यानी आपने गौर नहीं किया कि ये कैसे लोग हैं, क्या आपने गौर नहीं किया कि ये कैसे लोग हैं। तो गौर फिक्र का माना भी हो सकता है। और ये आँखों से इस तरह के हालात, इबरतनाक हालात देखना, आँखों से देखना, दिल से सोचना और गौर फिक्र करना, ये सब इबादत है, ये सब इबादत है, इबादतों में शामिल है। तो रब फरमाता है, ऐ महबूब क्या आपने नहीं देखा उन लोगों को, इल्लदीना उन लोगों को, ऊतू नसीबा मिनल किताब, के जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया। अब ये किताब का हिस्सा, हालांकि उन्हें पूरी तौरात दी गई थी, तो यहाँ अल्लाह फरमाता है किताब का एक हिस्सा दिया गया। तो यहाँ एक माना ये है, किताब का एक हिस्सा दिया गया, मतलब ये है कि इन्हें अल्लाह ने तौरात तो मुकम्मल अता फरमाई थी, लेकिन इन्होंने तहरीफ कर दी, मिटा दी, ख़त्म कर दी, छुपा दी, यानी कि मिटाते गए, मिटती गई, ख़त्म होती गई, और अब इनके पास थोड़ा सा ही बाकी है, तौरात की थोड़ी सी, यानी थोड़ा सा हिस्सा बाकी है। तो ऐ महबूब आपने नहीं देखा उन लोगों को जिन्हें किताब का, यानी कि तौरात का एक थोड़ा सा हिस्सा दिया गया। एक माना यह भी कि चूँकि तौरात लोहे महफूज का हिस्सा, और लोहे महफूज में और भी बहुत सी चीज़ें हैं, तो लोहे महफूज से एक हिस्सा दिया गया, तौरात एक हिस्सा दिया गया, तौरात, तो ये माना भी बन सकते हैं कि इन्हें एक हिस्सा दिया गया। तो बहरहाल ऐ महबूब क्या आपने उन्हें नहीं देखा कि जिन्हें किताब का, यानी कि तौरात का हिस्सा दिया गया, एक हिस्सा दिया गया। अच्छा, एक माना ये भी हो सकता है कि भाई एक हिस्सा, मतलब ये कि किसी को तो सिर्फ किताब पर ईमान लाना नसीब हुआ, यानी कुछ आम लोग वो थे जो सिर्फ तौरात पर ईमान रखने वाले थे, उसमें क्या है उन्हें नहीं पता। तो एक तो ये ईमान, यानी कि किताब का एक हिस्सा ये कि वो ईमान लाए। कुछ वो थे जो उलमा यहूद थे, उन्हें किताब का इल्म दिया गया, तो ये किताब का एक हिस्सा है। कुछ वो थे कि जिन्हें तौरात के रुमुज़ व असरार, राज की बातें, जो अंदर गहरे मानी है, वो भी दिए गए, वो दिए गए, तो ये किताब का एक हिस्सा। हर एक को उनका उनका हिस्सा, जैसे लोग थे वैसा हिस्सा उन्हें दिया गया। तो फरमाते हैं कि अल्लाह ताला फरमाता है, युदाउना इला किताबिल्लाह, इन्हें अल्लाह की किताब तौरात की जानिब बुलाया जाता है, लियहकुम बैनहुम, ताकि उनके दरमियान फैसला किया जाए। इन्हें किताबुल्लाह की तरफ बुलाया जाता है, तौरात की तरफ, ताकि उनके दरमियान फैसला किया जाए। थुम्मा यतवल्ला फरीकुम मिनहुम, तो उनमें से एक जमात ऐसी है, यतवल्ला, जो फिर जाती है, मुंह मोड़ लेती, रूह गर्दानी करती है, वहुम मुरिदून, और वो पीठ फेर लेती है, यानी वो रूह गर्दानी भी कर, मानती भी नहीं है और चेहरा भी फेर लेती, मुँह मोड़ कर चली जाती, हम नहीं मानते, ये कहकर। यानी अल्लाह ताला फरमाता है अहले किताब में से एक जमात ऐसी भी है ऐ महबूब कि जिन्हें किताब का हिस्सा दिया गया, चाहे वो ईमान का हो, चाहे वो इल्म का हो, चाहे रुमुज़ असरार का हो, या लोहे महफूज का एक हिस्सा तौरात, ये इन्हें किताब का हिस्सा दिया गया। इनका हाल ये है, ये कहते हैं ना कि हम तौरात के मानने वाले, हम तौरात के मानने वाले, हाल इनका ये है कि ये तौरात को भी नहीं मानते हैं। इन्हें जब तौरात कि फैसले की तरफ बुलाया जाता कि आ जाओ तौरात से फैसला हो जाए, तो ये मुंह मोड़ लेते, नहीं नहीं तौरात को हटाओ, इससे क्या फैसला नहीं, इससे फैसला नहीं करना, या ये कि तौरात का जो हुक्म और फैसला है उसे मानते नहीं है, मुंह मोड़ लेते हैं। अब इसका शान नुज़ुल ये है, दो शान नुज़ुल बयान किए गए, हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की एक रिवायत यह है कि एक दिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दारुल मदारिस, ये यहूदियों का मदरसा था, दारुल मदारिस, बैतुल मदारिस, तो आप यहूदियों के मदरसे बैतुल मदारिस में आप तशरीफ़ ले गए, और वहाँ उलमा यहूद थे, यहूदी उलमा थे, उन्हें आपने इस्लाम की दावत दी, क्या यहूदियों तुम भी है ना, एक ही कलमा, हमारा भी एक कलमा, तुम्हारा भी एक कलमा, और वो एक कलमा क्या, एक अल्लाह को मानना, एक अल्लाह को मानना, तुम भी एक अल्लाह के मानने वाले, हम भी एक अल्लाह के मानने वाले, तो आओ ना हम दोनों मिल जाते हैं, आओ मिल जाते, तुम भी ईमान ले आओ, इस्लाम कबूल कर लो। तो उन्होंने कहा, यहूदी और जो उलमा थे, यहूदी आलिम, वो दो आलिम थे, वो दोनों ने पूछा कि ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप जो है ना वो किसके दीन को मानते हैं, आपका दीन जो है वो कौन सा है? आपने कहा दीन इब्राहिमी, मेरा दीन दीन इब्राहिमी है। तो उन दोनों आलिमों ने कहा कि हज़रत इब्राहिम तो यहूदियत पर थे, तो आपने यहूदियत क्यों छोड़ दी, आपने यहूदियत क्यों इख्तियार नहीं की, हज़रत इब्राहिम तो यहूदी दीन पर थे, तो आप भी यहूदियत में आ जाते, आपने क्यों यहूदियत इख्तियार नहीं की।
तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया अच्छा ऐसा है, लाओ तौरात लाओ, लाओ तौरात लाओ। अभी फैसला करते हैं कि हज़रत इब्राहिम किस दीन पर थे, यहूदियत पर थे या नहीं, लाओ तौरात। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं तौरात नहीं, तौरात नहीं। तो अल्लाह ताला फरमाता है देखा, ऐ महबूब देखा नहीं आपने, ये तो जिस किताब को मानने का दावा करते हैं उसको भी नहीं मानते, तो आपको क्या मानेंगे? ये जिस किताब को मानने का दावा करते हैं उसको भी नहीं मानते, तो फिर ये आपको क्या मानेंगे, है ना। एक शान नुज़ूल ये है। दूसरा शान नुज़ूल जो है ना वो ये बयान किया जाता है, ये भी हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और इमाम कल्बी ये दोनों ने इसे रिवायत किया ये शान नुज़ूल। और वो ये कि यहूदियों में से एक मर्द और एक औरत ने ज़िना कर लिया, ज़िना किया। दोनों मालदार भी थे, ख़ानदान भी बहुत आला ख़ानदान के थे, दोनों मर्द औरत दोनों आला ख़ानदान के थे, दोनों शादीशुदा थे और दोनों से ज़िना हो गया। अब यानी कि तौरात में सज़ा लिखी हुई थी कि अगर शादीशुदा यानी कि ज़िना हो जाए तो फिर संगसार कर दिया जाए, यानी कि इतने पत्थर मारे जाएँ कि मर जाएँ, इतने पत्थर मारो के मर जाए। और वो भी बड़े बड़े पत्थर नहीं माने, छोटे छोटे पत्थर मारने, लेकिन सारे लोग घेर कर खड़े हो जाएंगे और इतने पत्थर मारेंगे उसको कि वो मर जाए, मर जाने तक पत्थर मारने। ये जिना की सज़ा, संसार। इसे हम यानी कुरान की ज़बान में उसे रज्म कहते हैं, अरबी में उसे रज्म कहा जाता है, संसार करना, पत्थर मार मार के मार डालना, है ना। तो ये तौरात में ये हुक्म था ज़ानी और ज़ानिया का दोनों को। तो इन्होंने कहा कि यानी जब इनसे हो गया ज़िना और दोनों पकड़े गए, तो उन्होंने कहा कि चलो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास चलते हैं, उनसे फ़ैसला करवाते हैं। अच्छा, उन्हें कुरान की आयत पता थी, उन्होंने सुनी हुई होगी, उन्हें यानी उन्होंने सुनी थी कि भाई कुरान में हुक्म है, यानी ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो किताब मानते हैं कुरान, और उनके यहाँ हुक्म ये है कि फजलिदु यानी कि कुल्लुहुम किलाहुमा, फजलिदु किलाहुमा अज़ानी व ज़ानिया, तो फजलिदु किलाहुमा कि ज़ानी और ज़ानिया दोनों को जो है ना 100-100 कोड़े मारो, फजलिदु किलाहुमा में आता जल्दतिन, दोनों को 100-100 कोड़े मारो। ये कुरान का हुक्म है। तो इन्होंने सोचा कि पत्थर मार मार के मार देना, संसार करना, इससे अच्छा मालदार हैं, बड़े घराने के हैं तो इनको बचाया जाए, तो चलो उनके पास फैसला करवाते, वो फैसला करेंगे 100 कोड़े मारे जाओ, 100 कोड़े मार देंगे, बच जाएंगे दोनों, दोनों बच जाएंगे। तो कहा चलो वहाँ फैसला करवाते, लोगों ने कहा ठीक है चलो वहाँ फैसला करवाते हैं। अब हुजूर के पास आए कि भाई इनसे ज़िना हो गया, हम चाहते हैं कि आप फैसला करें। सरकार ने कहा दोनों को संसार कर दिया जाए, दोनों को रज्म कर दिया जाए। अच्छा, इनको पता नहीं था कि कुरान में जो 100 कोड़े की यानी कि इस्लाम में 100 कोड़े की जो सज़ा है वो कुंवारों के लिए है। अगर कुंवारा और कुंवारी अगर ज़िना करे तो 100 कोड़े मारे जाए, लेकिन अगर शादीशुदा अगर ज़िना करे तो पत्थर मार मार के मार दिया जाए। कुरान में भी रज्म का हुक्म है, संसार करने का ही इस्लाम में भी हुक्म है। ये इनको पता नहीं था, ये समझे कि सिर्फ 100 कोड़े होंगे इस्लाम में, लेकिन सरकार ने हुक्म दिया कि संसार किया जाए। तो उन्होंने कहा नहीं नहीं ये तो गलत बात है, आप ऐसा कैसे फैसला कर सकते हैं। सरकार ने कहा अगर गलत है तो लाओ तौरात, अगर गलत है तो लाओ तौरात, फैसला तुम्हारी तौरात से होगा। उन्होंने कहा नहीं नहीं रहने दे। अच्छा नहीं, ये इन्होंने कहा ठीक है लाओ तौरात लाओ, तौरात लाई गई। अब तौरात जब लाई गई तो यहूदियों का एक आलिम था जिसका नाम था अब्दुल्ला इब्ने सौरिया, अब्दुल्ला इब्ने सौरिया फदकी, ये यानी को यहूदियों का आलिम था। उसने तौरात खोली और खोल कर जो है पढ़ना शुरू किया। अब वो उसने यानी चालाकी ये की कि हाथ रख दिया, ऐसे उंगलियां रख ली और आगे की और पीछे की, रज्म की जो आयत थी हुक्म था उसके आगे और पीछे का हुक्म पढ़ा, और वो आयत के जहां संसार करने का हुक्म था उसको छुपा लिया। तो सहाबा में अब्दुल्लाह इब्ने सलाम मौजूद थे, जो पहले यहूदी आलिम थे, इस्लाम लाकर मुसलमान हो गए थे, वो खड़े थे। उन्होंने कहा हुजूर ये इब्ने सौरिया ने चालाकी की है, इसने जो ना आयत छुपा ली, हाथ हटा, हाथ हटवाया, कहा देखें यहाँ हुक्म है रज्म करने का, संसार किया जाए। तो यहाँ इनकी दालनी के लिए सरकार के हुक्म से दोनों को पत्थर मार मार कर है ना मार दिया गया, संसार कर दिया गया। और जब दोनों को संसार कर दिया गया, इनको ना पसंद आया, ना गवार गुजरा, तो फिर इन्होंने जो है ये छोड़कर चले गए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया महबूब आपने नहीं देखा इनका हाल क्या है, ये जिस किताब को मानने का दावा करते हैं कि हम तौरात के मानने वाले, तौरात के मानने वाले, ये तो उसका हुक्म भी नहीं मानते, ये तो उससे भी मुँह मोड़ लेते हैं, है ना। ये जब अपनी किताब को नहीं मानते तो आपको क्या मानेंगे, आपकी किताब को क्या मानेंगे, है ना। तो आप गम
غمگین نہ ہو، یہ تسلی دی جا رہی ہے، یہ بڑے ہر دھرم ہے، یہ بڑے شرکش ہے، یہ بہت ضدی ہیں، یہ ماننے والے لوگ نہیں ہیں، تو آپ ان کو چھوڑ دیں ان کے حال پر۔ تو انہوں نے منہ موڑا۔ اللہ تعالیٰ آگے فرماتا ہے آیت نمبر 24 میں، ذالک بانہم قالوا، اچھا یہ ایسے دھندے کیوں کرتے ہیں، اللہ فرماتا ہے یہ ایسے دھندے کیوں کرتے ہیں، ایسے کام کیوں کرتے ہیں، یہ آیتیں چھپاتے ہیں، حکم نہیں مانتے، منہ موڑ لیتے ہیں، توریت کا بھی حکم نہیں مانتے، یہ کیوں کرتے ہیں ایسے سب کام۔ دیکھیں یہاں ہمارے یہودیوں کے لیے بات ہو رہی ہے، لیکن سوچنا ہم کو بھی ہے، اس لیے کہ آج کل ہمارا بھی ایسا ہی حال ہو گیا ہے، یہودیوں جیسا ہمارا بھی حال ایسا ہی ہو گیا ہے۔ دیکھیں اللہ فرماتا ہے ذالک، یہ جرات، یہ ہمت ان کے اندر کیسے آئی کہ توریت کے حکم کو بھی نہیں مانیں گے، یہ ہمت ان کے اندر کیسے آئی؟ کہتے ذالک ابھی انہم قالو، یہ جرأت، یہ ہمت ان کے اندر اس وجہ سے آئی کہ ان کا کہنا یہ ہے، لن تمسن النار الا ایام معدودات، ہمیں تو جہنم چھوئے گی نہیں مگر تھوڑے ہی دن، ہمیں تو جہنم نہیں جلائے گی مگر تھوڑے ہی دن۔ یعنی ان کا، یہودیوں کا عقیدہ یہ تھا کہ ہمارے باپ داداؤں نے جتنے دن بچھڑے کی پوجا کی تھی، گائے کے بچھڑے کی جو سونے کا بنایا تھا اور اس کی پوجا کی تھی انہوں نے، تو کہتے جتنے دن ہمارے باپ داداؤں نے، 40 دن کی تھی، 40 دن انہوں نے پوجا کی تھی، پھر حضرت موسیٰ کوہ طور سے آگے کتاب لے کر، توریت لے کر، اور پھر ان کو پھر سدھار دیا دوبارہ، لیکن بہرحال 40 دن انہوں نے بچھڑے کی پوجا کی تھی۔ تو کہتے جتنے دن ہمارے باپ داداؤں نے بچھڑے کی پوجا کی تھی اتنے دن ہم کو جہنم کا عذاب ہوگا، پھر عذاب ختم۔ کہتے ہیں یہ جو عقیدہ ہے ان کا کہ ہم کو تو آگ چھوئے گی نہیں مگر چند دن، تھوڑے ہی دن کے لیے، کہتے 40 دن تو دیکھ لیں گے، 40 دن تو دیکھ لیں گے۔ آج ہمارے اندر بہت سے ایسے ہیں جن کی زبان سے ہم یہ سنتے ہیں، 2 ڈنڈے زیادہ کھا لیں گے۔ ابے وہاں دنیا والا ڈنڈا نہیں ہے، ہاں یہ دنیا والا ڈنڈا، پولیس والا ڈنڈا نہیں کہ چلو 2 ڈنڈے زیادہ کھا لیں گے، نہیں، وہاں بڑا سخت، بڑا خطرناک عذاب ہونے والا ہے۔ وہاں کا عذاب جو ہے نا بڑا سخت ہے کہ ہم برداشت نہیں کر سکتے، برداشت نہیں کر سکتے، اتنا سخت اور خطرناک عذاب ہے۔ ایک عذاب یہ ہے نا ہلکا پھلکا سا جو ہم قبر میں جائیں گے، ابھی جہنم کا نہیں، ابھی تو قبر میں، ایک ہلکا پھلکا سا، ایک یعنی ایگزامپل کے لیے، ایک نمونے کے طور پر ہے نا، سیمپل دیتے ہیں نا، ہمیں مال بعد میں لے جانا، پہلے سیمپل، وہ سیمپل قبر میں دیا جائے گا۔ وہ سیمپل کیا ہے عذاب کا؟ وہ یہ کہ فرشتہ ایک گرز، گرز کہتے ہیں گدا ٹائپ، گدا، ایک گرز مارے گا بندے پر تو وہ ساتوں زمین کے طبقات میں دھنس جائے گا اور اس کا کچمبر ہو جائے گا، کچمبر ہو جائے گا، اور پھر اللہ تعالیٰ اس کو دوبارہ کھڑا کرے گا، پھر فرشتہ گرز مارے گا، پھر ساتوں زمین میں دھنس کر کچمبر ہو جائے گا، بالکل کچرا ہو جائے گا، اللہ تعالیٰ پھر کھڑا کر دے گا، پھر فرشتہ گرز مارے گا، ایسا عذاب قیامت تک ہوتا رہے گا۔ یہ نمونہ ہے، یہ تو سیمپل ہے، پورا مال ابھی جہنم میں باقی ہے، ہاں یہ تو سیمپل صرف دیکھنے کے لیے لے جاؤ، ہاں گھر جا کر پکا کر دیکھنا صحیح چاول یا دال پکتی ہے کہ نہیں، بعد میں پھر بوری لے جانا، یہ تو سیمپل ہے۔ تو یہ ہلکا پھلکا ہے نا، تو جہنم کا عذاب بڑا سخت ہے، یہ بات۔ تو انہوں، ان کا عقیدہ یہ تھا کہ ہمیں تو جہنم کی آگ زیادہ دن جلانی نہیں ہے، ہم کو تو تھوڑا سا، تھوڑے دن عذاب ہوگا، پھر تو ہم آزاد، نجات پا جائیں گے، تو دنیا میں جو کرنا ہو کرو، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی ٹینشن نہیں۔ یہودیوں کا یہ عقیدہ، عیسائیوں کا عقیدہ یہ ہے کہ ہماری طرف سے حضرت عیسیٰ ہمارے گناہوں کی معافی کے لیے، حضرت عیسیٰ سولی چڑھ گئے ہمارے گناہوں کی معافی کے لیے، حضرت عیسیٰ سولی پر چڑھ گئے تو انہوں نے پوری امت عیسائیت کے گناہ معاف کروا لیے۔ اب قیامت میں جب ہم جائیں گے نا تو حضرت عیسیٰ کی یہ قربانی، ہمارے گناہ سارے معاف، ہمارے تو معافی ہو چکے، تو اب دنیا میں جو کرنا ہو کرو، ہم کو کچھ نہیں ہوگا، ہم تو جنتی، ہم تو جنتی۔ یعنی کہ یہودیوں کا بھی کہنا یہ ہے کہ ہم جنتی، نصارہ عیسائیوں کا کہنا بھی ہے کہ ہم جنتی، ہے نا، وہ یہ عیسائی کہتے ہیں ہم کو تو کچھ ہونا ہی نہیں، اس لیے کہ ہمارے سارے گناہ تو عیسیٰ علیہ السلام سلی پر چڑھے اور سارے گناہ ہمارے معاف کروا دیے، اور یہودیوں کا کہنا ہے نہیں ٹھیک ہے سزا ہوگی لیکن کتنی، 40 دن، ہمیں تو تھوڑے ہی دن عذاب ہوگا، پھر عذاب ہونا نہیں، نجات ملے گی۔ تو دنیا میں جو کرنا ہو کرو، نو ٹینشن، نو ٹینشن، کوئی فکر نہیں ہے۔ ہمارا حال بھی ایسا ہے، ہم تو سنی، ہم تو جنتی، تو نماز پڑھو ہی مت،
हाँ, इबादत करो ही मत, हम तो यानी जो करे वो बस नाचते फिरो, है ना। हम डीजे पर डांस कर रहे हैं, हम गरबे खेल रहे हैं, हम जो है यानी कि गैर मुस्लिमों के हम त्यौहार मना रहे हैं, हमको कोई टेंशन ही नहीं है। क्यों? हम तो सुन्नी, हम तो जन्नत। अबे ऐसी मार पड़ेगी और फिर तुम्हारे इन आमाल की वजह से पता नहीं तुम्हारा ईमान सल्ब हो जाए, अल्लाह तुम्हारा ईमान ही जब्त फरमा ले, तो तुम ईमान में नहीं रहोगे तो फिर जन्नत में जाने के ख्वाब भी तुम्हारे हाँ धरे के धरे रह जाएंगे, हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी बन जाओगे। तो ये यानी कि जुरत, इसे कहते हैं गुनाहों पर जरी होना। एक तो बंदा वो होता है कि गुनाहों से बचने की कोशिश करता है लेकिन उससे गुनाह हो जाते हैं, वो फिर माफ़ी मांगता है, तौबा करता है, फिर गुनाह, इंसान है ना, तो गुनाह हो जाते हैं लेकिन उसे अफसोस रहता है इस पर। तो ऐसे बंदे को तो अल्लाह माफ़ फरमाएगा, अल्लाह की रहमत बड़ी वसी है, ऐसों को माफ़ फरमाएगा। लेकिन वो ये ऐसे लोग जो जरी हो गए, बहादुर, यानी इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, है ना। मौलाना बोलते तो बोलते रहें हर जुमा में हमको, यानी कि बोलते रहें तो बोलें, हमको क्या फ़र्क पड़ता है, हम तो वही करेंगे जो हमारी मर्जी है, हम तो ऐसे ही रहेंगे। तो अब यानी तुम डांस करो, डीजे बजाओ और डांस करो, गरबे खेलो, तुम भजन बजाओ और भजन सुनो, ये सारे काम करना, यानी ऐसे ऐसे खुराफात हैं, है ना। गैर मुस्लिमों से सीख कर जितना गैर मुस्लिम करते हैं वो सब हमको करना है, तो फिर अल्लाह ताला की पकड़ भी बड़ी सख्त है। और खुदा न खास्ता, अल्लाह सबका ईमान सलामत रखे, लेकिन खुदा न खास्ता इन आमाल की बुनियाद पर हो सकता है अल्लाह तुम्हें ईमान से महरूम कर दे, कि तुम्हें उनके आमाल बहुत पसंद है तो तुम्हारे अंदर मेरा ईमान नहीं रह सकता। तुम्हें तो वो लोग बड़े पसंद है ना, तुम्हें वो लोग बड़े पसंद है, तुम्हें उनके आमाल बहुत पसंद है, तो जाओ मैं तुमको भी उनमें से कर देता हूँ। तो कहीं अल्लाह ईमान अगर सल्ब फरमा लेगा तो हमारे लेने के देने हो जाएंगे, हाँ, हमारे सारे ख्वाब जन्नत में जाने के धरे रह जाएंगे, ईमान ही नहीं रहेगा, हमेशा हमेशा के लिए जहन्नमी हो जाएंगे। अल्लाह ताला हमें इससे जहन्नम से पनाह में रखे, ईमान की सलामती अता फरमाए। तो यहूदियों का कहना, हमें तो आग छुएगी नहीं सिवाय चंद दिनों के, इस अकीदे ने इनको जरी कर दिया था, बहादुर बना दिया था, गुनाह करते जाओ। कहते वग़र्रहुम फ़ी दीनिहिम मा कानू यफ़्तरून, और इन्हें इनके दीन में धोखा हुआ, इन्हें इनके दीन में धोखा हुआ, ये समझते रहे कि नहीं यहूदियत ही हक है, यहूदियत पर अगर ईमान ले आए तो अब जन्नती है, हम तो खुदा के बरगुजीदा बंदे, यहूदी यानी खुदा के बरगुजीदा बंदे, हम तो अल्लाह के महबूब है। अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया कि ये कहते हैं कि हम तो अल्लाह के महबूब और प्यारे हैं, हमको तो जहन्नम नहीं छुएगी मगर थोड़े ही दिन। अल्लाह फरमाता है कहाँ से, अल्लाह से वादा किया, अल्लाह ने तुमसे वादा किया कि आग नहीं छुएगी, है तुम्हारे पास कोई सबूत? तुम्हारे पास कोई सबूत नहीं है, और अल्लाह ताला की पकड़ बड़ी सख्त है। कहते हैं माकानु यफ्तरून, ये तोहमत लगाते हैं, यानी कि ये झूठी बातें करते हैं, इनकी ये सारी बातें झूठी और ढकोसले हैं, है ना। अल्लाह तबारक व तआला जो है इन्हें बड़ा सख्त अज़ाब देगा। आगे जो है रब फरमाता फकैफ इज़ा जमअनाहुम लियौमिन ला रैब फीह व वुफियत कुल्लु नफ्सिम मा कसबत व हुम ला युज़लमून, तो कैसा होगा, क्या हाल होगा, फकैफ, तो कैसा होगा वो दिन, कैसा होगा और वो हाल कैसा होगा जब हम उन्हें उस दिन जमा करेंगे जिस दिन में कोई शक नहीं, यानी कयामत के दिन, कयामत के दिन में कोई शक नहीं, उस दिन हम इन सब को जमा करेंगे तो फिर सोचो क्या होगा, उनका कैसा हाल होगा। वह वुफियत कुल्लो नफसिम्मा का सबक, हर जान को, हर आदमी को जो कुछ उसने कमाया, जो कुछ उसने आमाल किए, पूरे के पूरे उसका पूरा का पूरा बदला दिया जाएगा। अगर नेक आमाल किए तो उन्हें उसकी उसका बदला दिया जाएगा, अगर बुरे आमाल किए तो उसकी सजा दी जाएगी, जजा और सजा पूरे का पूरा दिया जाएगा। वह हम ला युज़लमून, उनमें से किसी पर जुल्म नहीं होगा, ऐसा नहीं कि किसी का सवाब कम कर दिया जाए, किसी के गुनाह थोड़े थे तो बढ़ा दिए जाए, नहीं, किसी पर जुल्म नहीं होगा। तुमने दुनिया में जो कुछ कमाया है ये खेती है, आखिरत में तुम्हें इस खेती को काटना है, जितना बोओगे कयामत में उतना काटना है, और जैसा बोओगे वैसा काटोगे। अल्लाह तबारक व तआला हमें नेक आमाल की तौफीक अता फरमाए। इस पर कुछ बातें और आगे की आयात जो है, ये आयत नंबर 25 सूरह आल इमरान की आयत नंबर 25 तक हुई, इंशाल्लाह इसके ताल्लुक से कुछ बातें और आगे की आयात की तफसीर इंशाल्लाह आइंदा हफ्ते होगी। वाखिर दुआना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलाम।